चैनल। आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ एक आयुर्वेदिक मेडिसिन जो आपको बहुत ज्यादा हेल्प करने वाला है, क्योंकि इस कोरोना वायरस में और या फिर क्लाइमेट की वजह से भी आजकल बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको फीवर हो रहा है, कोल्ड हो रहा है, कफ हो रहा है, कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम है। सो ये सारी चीजों का जो भी सोल्यूशन है वो ये आयुर्वेदिक मेडिसिन है। अगर आपको फीवर हो रहा है तो ये मेडिसिन हेल्प करेगा, अगर आपको कफ हो रहा है तो ये मेडिसिन हेल्प करेगा, आपको कोल्ड हो रहा है तो ये मेडिसिन हेल्प करेगा। और ये मेडिसिन की सबसे अच्छी बात ये है कि ये आपकी इम्यूनिटी को बहुत ज्यादा बूस्ट करने वाला है। दैट मीन्स कि आपका जो इम्यूनिटी सिस्टम है उसको बहुत ज्यादा स्ट्रांग बना देगा। सो इस कोरोना वायरस से लड़ने के लिए हमें हमारी इम्यूनिटी को बहुत अच्छी तरीके से केयर करनी है। सो इस आयुर्वेदिक मेडिसिन को आप लोग ट्राई कीजिए, डेफिनेटली आपको बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगी विद दिस मेडिसिन। सो लेट मी क्विकली शेयर विथ यू गाइस कि ये जो मैं आयुर्वेदिक मेडिसिन आप लोगों को बताने वाली हूँ ये आपके घर में इजीली अवेलेबल है। मैंने ये 6 इंग्रेडिएंट्स की हेल्प से आयुर्वेदिक मेडिसिन बनाया है और आप भी अपने घर पे इजीली बना सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं और उसे लुक वार्म वाटर के साथ आपको लेना है। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अगर जो लोग भी फीवर हो रहा है तो उनको इस मेडिसिन को लुक वार्म वाटर के साथ हर 2 घंटे के गैप में 2 दिन लेना है, सो दैट उनका फीवर बिल्कुल ही चला जाएगा। प्लस अगर जो लोगों को कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, लाइक उनको कोल्ड भी नहीं है, कफ भी नहीं है, कॉन्स्टिपेशन का भी प्रॉब्लम नहीं है, फीवर भी नहीं है, स्टिल वो लोग इसको रोज ले सकते हैं ½ टेबल स्पून विथ लुक वार्म वाटर, सो दैट आपका जो इम्यूनिटी सिस्टम है वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो जाएगा। और कोरोना वायरस से बचने के लिए आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रांग रखना है। ये आयुर्वेदिक मेडिसिन आपको हेल्प करेगा। फिर चलते हैं, इसका मैं इंग्रेडिएंट बताऊंगी, आपको बताऊंगी कि आप इसे अपने घर पे कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं। मैं यहाँ पे बताऊंगी कि आपको क्या क्या इंग्रेडिएंट चाहिए आयुर्वेदिक मेडिसिन बनाने के लिए। तो यहाँ पे मैंने 50 ग्राम हल्दी ली है और उसके बाद मैंने 20 ग्राम अजवाइन का पाउडर लिया है और 20 ग्राम मैंने यहाँ पे सॉल्ट यानी कि नमक लिया है और यहाँ पे मैंने जिंजर पाउडर जो है, अदरक का पाउडर, वो मैंने 50 ग्राम लिया है। उसके बाद मैंने 20 ग्राम काली मिर्च पाउडर ली है और यहाँ पे मैंने काला गुड़ लिया है जो 250 ग्राम्स है, जिसको ऑर्गेनिक गुड़ बोलते हैं। उसके बाद यहाँ पे ये सारी चीज़ों को हमें मिक्स करना है। उसका भी मेथड मैं आपको बताऊंगी कि आपको इसे कैसे बनाना है, इस आयुर्वेदिक मेडिसिन को। चलिए आयुर्वेदिक मेडिसिन बनाते हैं। यहाँ पे मैंने पैन लिया है जो मैंने प्री हीट कर लिया है ऑलरेडी। अब मैं इसमें जैगरी डाल रही हूँ। जैगरी को डाल के हमें अब हमारा जो गैस का फ्लेम है उसको स्लो फ्लेम पे ही रखना है और जैगरी को अच्छी तरह से मिक्स करना है। जब आप उसे अच्छी तरह से मिक्स करते रहेंगे तो वो मेल्ट होगा अच्छे से। जब वो मेल्ट हो जाएगा सो दैट उसके बाद हमें बाकी के सारे इंग्रेडिएंट्स को ऐड करना है। यहाँ पे अब जो जैगरी है वो मेल्ट हो चुकी है, सो दैट अब इसमें हम बाकी के इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। यहाँ पर मैं काली मिर्च पाउडर को ऐड कर रही हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे हल्दी डाल रही हूँ। हमें एक एक करके सारे इंग्रेडिएंट्स को ऐड करना है। अब मैं यहाँ पे जिंजर पाउडर डाल रही हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे अजवाइन डाल रही हूँ और नमक। अब इन सारी चीज़ों को हमें अच्छी तरह से मिक्स करना है और स्लो फ्लेम पे अच्छी तरह से इसको पकाना है। 3 से 4 मिनट तक हमें इसी तरह से इसको अच्छे से मिक्स करना है। अब गैस के फ्लेम को बंद कर देना है। ये बनने के बाद इस तरीके से दिखता है। अब मैं आपको बताऊंगी कि आपको इस आयुर्वेदिक मेडिसिन को इंटेक्ट कैसे करना है। तो मैंने यहाँ पे ½ कप लुकवार्म वाटर लिया है और मैं इसमें ½ टेबल स्पून आयुर्वेदिक मेडिसिन डालूंगी और इसे अच्छी तरह से मिक्स करूंगी जब तक कि आयुर्वेदिक मेडिसिन डिज़ोल्व नहीं हो जाता है वाटर में। जैसे ही आप इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे फिर इसके बाद आप इसे ले सकते हैं। कैसा लगा आपको ये होममेड आयुर्वेदिक मेडिसिन?
आप इसे इजीली अपने घर पे बनाइए और ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट में बताइए कि आपको ये कैसे वर्क कर रहा है या फिर आपको ये आयुर्वेदिक मेडिसिन कैसा लगा। सो अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी भी हेल्प मिली है, सो प्लीज डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल। बाय बाय।